अगर आपको भी सर्दियों में बार बार छींके व नाक से पानी आता है तो आपको कलर थेरेपी में कुछ ऐसे पॉइंट्स बताएंगे जिनसे आपको तुरंत राहत मिलेगी। वीडियो को सेव कर ले, कहीं खो न जाए। आपको स्काई ब्लू कलर लेना है और अपने हाथ की रिंग फिंगर के मिडिल जॉइंट पर कलर लगाना है। ये आपको अपने दोनों हाथों पर लगाना है। 5 मिनट में ही आपको इसका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें।